मेरा नाम अज्जद मिराज है और मैं महाराष्ट्र से आया हूँ। दो लाइनों से स्टार्ट करता हूँ, सुनिएगा कि मैं तो कागज़ पे फ़कत उसकी शक्ल लिखता हूँ, मैं तो कागज़ पे फ़कत उसकी शक्ल लिखता हूँ, लोगों को घुमा है कि गज़ल लिखता हूँ। मैं तो कागज़ पे फ़कत उसकी शक्ल लिखता हूँ, लोगों को घुमा है कि गज़ल लिखता हूँ। और एक शेर सुनिएगा, जब जुल्फों से छुपा लेती है चेहरे को, जब जुल्फों से छुपा लेती है चेहरे को, लगता है चांद छुपा है बादल से। जब जुल्फों से छुपा लेती है चेहरे को, लगता है चांद छुपा है बादल से, उसकी आंखें गहरी झीले है जिसे अंडरलाइन किया है काजल से। समझदार थे वो लोग, समझदार थे वो लोग, इश्क नहीं किया जिसने, समझदार थे वो लोग, इश्क नहीं किया जिसने, हम तो मरते रहे, हमको जीने नहीं दिया इसने। और एक शेर सुनिएगा कि हम ना मजनू हैं ना मज़ूब है ना दीवाने हैं, हम ना मजनू हैं ना मज़ूब है ना दीवाने हैं, क्यों ये गज़ल है रोती फिर। हम ना मजनू हैं ना मज़ूब है ना दीवाने हैं, क्यों ये गज़ल है रोती फिर। हम भी होते किसी के इश्क में गिरफ्तार, तो हमारी शायरी में कुछ और बात होती फिर, हमारी शायरी में कुछ और बात होती फिर। और एक शेर सुनिएगा कि मेरे दिल को यूं निखारती है अब, मेरे दिल को यूं निखारती है अब, जैसे तेरी जुदाई सुधारती है अब, मेरे दिल को यूं निखारती है अब, जैसे तेरी जुदाई सुधारती है अब, वो तो जा चुकी है फिर किसको, वो तो जा चुकी है फिर किसको, मिराज तेरी गज़लें पुकारती है अब। बहुत शुक्रिया। और एक नज़म सुनिएगा कि एक चांद ज़मीं पर आ निकला, एक चांद ज़मीं पर आ निकला, लोगों ने अफवाह उड़ाई है, एक चांद ज़मीं पर आ निकला, लोगों ने अफवाह उड़ाई है, चांद को ढूंढते हो आसमां पे तुम, देखो वो छत पे आई है। चांद को ढूंढते हो आसमां पे तुम, देखो वो छत पे आई है, आज साहब उसे तैयार होना है, आज साहब उसे तैयार होना है, आज फिर आईने की शामत आई है, आज साहब उसे तैयार होना है, आज फिर आईने की शामत आई है, मेरे अशार महक उठे है आज, मेरे अशार महक उठे है आज, शायद उसने मेरी गज़ल गुनगुनाई है, शायद उसने मेरी गज़ल गुनगुनाई है, उसे मिलेंगे तो क्या कहेंगे मिराज, उसे मिलेंगे तो क्या कहेंगे मिराज, बस इस ख्याल में ये गज़ल बनाई है। बहुत शुक्रिया। अरे एक और नज़म सुनिएगा कि कल खड़ा था मैं चांद के रूबरू, कल खड़ा था मैं चांद के रूबरू, उसे बता रहा था कैसी दिखती है तू, कल खड़ा था मैं चांद के रूबरू, उसे बता रहा था कैसी दिखती है तू, मैंने कहा चांद से उसका जिक्र सुनना तू बड़े ध्यान से, वो हूर है शायद जन्नत से आई हो, वो हूर है शायद जन्नत से आई हो, उसकी आवाज़ ऐसी जैसे किसी ने गज़ल सुनाई हो, उसके बाल जैसे चांद पे बादल रहते हैं, उसकी आंखें जिसे हम लोग कयामत कहते हैं, उसके होठ जैसे गुलाब की कोमल पनखुड़िया, उसके होठ जैसे गुलाब की कोमल पनखुड़िया, जाने इस हंसी होठों से निकलता है क्या क्या, उसके बाली का भी क्या कहना है, उसके बाली का भी क्या कहना है, आसमां से तारा तोड़ जैसे कान में पहना है, पलकों को झुकाना सलाम है उसका, मुस्कुराते रहना ये काम है उसका, पलकों को झुकाना सलाम है उसका, मुस्कुराते रहना ये काम है उसका, आंखें झीले बाल बादल है, मोहब्बत हाँ मोहब्बत यही तो नाम है उसका, मोहब्बत हाँ मोहब्बत यही तो नाम है उसका, वो कैसी है ये तो कोई सवाल नहीं, वो इतनी खूबसूरत है चांद तू तो उसकी मिसाल नहीं, वो इतनी खूबसूरत है चांद तू तो उसकी मिसाल नहीं, उसके तारीफ की हद की कोई रेखा ही नहीं, और चेहरे से नीचे आज तक हमने उसे देखा ही नहीं, और चेहरे से नीचे आज तक हमने उसे देखा ही नहीं, ऐ चांद हमारी मुलाकात फिर किसी रात में होंगी, इसके आगे की बात अगली मुलाकात में होंगी। बस एक शेर सुना के जहमत तमाम। तो शेर यूँ था कि खुशियों से खुशियों की तरफ देखते हैं, खुशियों से खुशियों की तरफ देखते हैं, इंसान है फरिश्तों की तरफ देखते हैं, खुशियों से खुशियों की तरफ देखते हैं, इंसान है फरिश्तों की तरफ देखते हैं, जाने क्या मर्ज फैर रहा जवानों में, जाने क्या मर्ज फैर रहा जवानों में, नाकाम हो जाए तो रस्सियों की तरफ देखते हैं।